उसका बच्चा खुशी-खुशी खेल रहे थे। दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। अचानक एक आदमी आता है और मुर्गी को पकड़ लेता है। मुर्गी और उसका बच्चा डर जाते हैं। आदमी जब मुर्गी पर चाकू चलाने की कोशिश करता है, तो मुर्गी रोते हुए अपने बच्चे को देखती है। बच्चा डर के मारे रोते हुए वहां से भाग जाता है। बच्चा एक ऐसी जगह पहुंचता है जहां उसे सिर्फ मांस ही दिखाई देता है। क्या वह अब जी पाएगा? हमारा लालच मासूम जानवरों की जिंदगी छीन लेता है। ये भी जीने का